मेन के फेस से। आप अपने मल्टीमीटर को यहाँ पे देखो, हमने अब यहाँ से इसको ऐसे करो, ये यहाँ पे भी हमारी लाइन मिलेगी, इसको ये बोलना स्टार्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पे इसको देखो, दोबारा दिखाता हूँ मैं। मल्टीमीटर को अपने ऐसे ऐसे करते जाओ और जहाँ पे भी ये वायर आपको ब्रेक मिलेगी वहीं